हो गया? फट गई भैया, हाँ फट गई। हाँ, वो तो मैंने देखा फट गई। अब क्या अब सिलो? तो ये पैसे क्या उठा रही थी तुम? तुम्हारी इसी के चक्कर में तो फटी है। अब फट गई तो मैं दर्जी थोड़ी ना मैं सिल दूंगा। तो मेरे को नहीं पता, आप ही हेल्प करो मेरी। हाँ, ये 500 रुपए लो, फिर दूसरा नया खरीद अरे लो। तो मेरे पीछे खड़े होके चलो ना। पीछे? बेइज्जती मत मारो यार मेरी। हाँ पीछे ही चल रहा, पर दिख तो सब रहा है।